हे गाइस, क्या आपको पता है भारत की सबसे महंगी ट्रेन कौन है? अगर नहीं जानते तो आज जान लीजिए। दोस्तों, भारत की सबसे महंगी और लग्जरी ट्रेन का नाम है महाराजा एक्सप्रेस। इस ट्रेन की सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इसकी चर्चा होती है। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हाल ही में इस ट्रेन की यात्रा की थी। यह ट्रेन राजधानी दिल्ली से लेकर आगरा, वाराणसी, जयपुर, रणथंभौर और मुंबई तक के दर्शन कराती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस ट्रेन का मिनिमम किराया 5,41,023 रुपए और मैक्सिमम किराया 37,93,482 रुपए तक है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।